मेहमानगण यहाँ पे बारिश बहुत हो रही है। बहुत हो रही है। यजमान की आज विवाह है और विवाह ऊपर ऊपरी कोट जा रहा है। कौन से ऊपरी कोट की ओर जा रहे हैं। अभी हम बशुंगा में पहुँच चुके हैं। इसके बाद साड़ लगेगा, साड़ के बाद रात पहुंच चुकी है।